नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा। आप देख रहे हैं मेडिसिन किंग। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं रेक्स कफ डीएक्स सिरप के बारे में। रेक्स सिरप हमारे लिए कितना इफेक्टिव और कितना यूज़फुल है, उसके बारे में आज पूरी जानकारी लेंगे। तो वीडियो के अंत तक बनी रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाली वीडियो का नया अपडेट आपको जल्द ही मिल सके। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो कंटेंट इसमें है डेक्समेथासोन, हाइड्रोक्लोरामाइड और क्लोरीफेनामाइन मेलेट काउ सिरप। तो इसमें ये कंटेंट मिला है और ये 100 ml की पैकिंग में ये सिरप आता है। तो भाई, इसकी कंपनी के बारे में बात करें तो सिप्ला इस प्रोडक्ट को बनाती है, जो कि बहुत ही मशहूर कंपनी है। इसके मार्केट में फ्रेंड्स बहुत ही प्रोडक्ट्स हैं, और मैं बता दूं एक जेनिक प्रोडक्ट है। और जेनिक से आपको पता लगता है फ्रेंड, इन्होंने मतलब जेनिक भी इतनी अच्छी पैकिंग दी गई है, मतलब एथिकल की तरह आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं उन्होंने लोगो भी दिया है सिप्ला का, और इसका एमआरपी जो कि 101 रुपये इसका एमआरपी है। तो आज आते हैं दोस्तों इसके फ़ायदे और गुणों के बारे में। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं ये ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है। जिनको ड्राई कफ़ होता है, सूखी खांसी आती है या एलर्जिक खांसी आती है, आपने देखा होगा कईयों को रात को खांसी आती है, लगातार आती रहती है, तो वो एलर्जिक खांसी होती है एक तरह की। और जैसे कि ड्राई कफ़, जिनको ड्राई कफ़ सूखी खांसी हमेशा चलती रहती है, तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव ये सिरप है दोस्तों। मतलब आपको अगर चेस्ट इन्फेक्शन है या आपको कफ़ कफ़ आता है खांसी के साथ, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये सिर्फ ड्राई कफ़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव ये सिरप है दोस्तों। अगर आपको मतलब सूखी खांसी आती है या आपको फीवर है या कोल्ड है, कोल्ड के साथ साथ खांसी आती है, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलने वाला है। तो दोस्तों, उन्हीं पेशेंट्स के लिए है जिनको खांसी मतलब सूखी आती है या लगातार रात को आती रहती है। तो अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखने वाला है। तो भाई, इसके डोजेस के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो इसके डोजेस जो कि हैं 5 ml, मतलब आप सुबह शाम 4 टाइम भी ले सकते हैं। उन्हें 4 डेली टाइम लिखा हुआ है। मतलब अगर आप 6 साल से कम के हैं तो आप आधा आधा चम्मच लें, मतलब 2.5 ml। अगर उससे बड़े हैं तो दो दो चम्मच भी सुबह शाम ले सकते हैं, मतलब 15-16 साल के हैं, तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखने वाला है इसका। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको? अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद।